Hello friends, good afternoon and welcome to EduSat Live Lectures. Dear friends, today we are going to talk about efforts for science outreach in pre-independence India. To discuss this topic, we have with us our subject expert, Mr. Nimish Kapoor. Mr. Kapoor is scientist and head of Science Will Division in Vigyan Prasar in Department of Science and Technology in Government of India. Without further ado, I would like to welcome sir to our studios and request him to start the lecture. Welcome sir. Thank you. Today, we will discuss about the efforts for science outreach in pre-independence India. And it will include efforts of science communication to promote scientific temper and as well as efforts to promote public understanding of science by the scientists, Indian scientists and Indian institutions, Indian academies and so on. So, let's start the first slide. Early efforts towards science outreach in India. Science popularization activities or science outreach activities in India began even before modern science took roots in the country. The early efforts towards science outreach in India were initiated by educationists, science teachers in schools and colleges and professional scientists. The early science outreach in India started in 19th century from Bengal and some other states. The Hindu College and Science Outreach. The Hindu College, later renamed as Presidency College in 1855, was established in 1817. Henry Louis Vivian DeRozio, who taught at the Hindu College, emancipated the minds of many Indian students and created an atmosphere of learning through discussion and debates. He criticized orthodox social practice and religious beliefs. He advocates the spirit of rationalism. His influence persisted long after his death, and his followers came to be known as Young Bengal. He emancipated the minds of his Indian students, and his role in inculcating the ways of rational critical inquiry was really profound. Main Hindi mein bhi isko bata dun. Sabse pehle Hindu College, jo ki aaj Presidency College ke naam se jana jata hai, 1817 mein establish hua tha. Ye ek pehla prayas jab hum ye talashne ki koshish karte hain ki Hindustan mein science ko lokpriya banane ka kaam kab aur kaise shuru hua. तो उस इतिहास को पलटने से हमें पता लगता है कि हेनरी लुइस विवियन डिरोजियो जो कि एक एकेडमिशियन थे, उन्होंने ये प्रयास शुरू किए और उन्होंने तर्क और विज्ञान के संचार के जो प्रयास आरंभ किए उसको वहाँ पे सराहना मिली. और इस तरह से जो एक ऑर्थोडॉक्स सोशल प्रैक्टिसेस होती हैं जहाँ पर बहुत सारी रूढ़ियाँ और मान्यताओं को जगह मिलती है, उसको खात्मा करने की वकालत उन्होंने की. और इस तरह से साइंस और एक हम कहें तर्क के आधार पर चीज़ों को जानने की जो चीज़ें हैं उनका डेवलपमेंट आरंभ हुआ. और ये बात है 1870s यानी अर्ली 18s की. द फर्स्ट इंडियन कॉलेज फॉर हायर एजुकेशन इंक्लूडिंग द स्टडी ऑफ यूरोपियन साइंसेस वॉज द सीरामपुर, ऑल्सो स्पेल्ड एज सीरामपुर कॉलेज इन बंगाल. इट वॉज इस्टेब्लिश्ड इन 1818. ध्यान दीजिए, हम उस जमाने के बंगाल की बात कर रहे हैं जब वो अनडिवाइडेड था. इट वॉज इस्टेब्लिश्ड इन 1818 बाय थ्री मिशनरीज, नेमली विलियम कैरे, जोसो मार्शमैन एंड विलियम वार्ड. द कॉलेज नॉट ओनली अरेंज लेक्चर्स ऑन साइंटिफिक सब्जेक्ट्स बट ऑल्सो पब्लिश्ड साइंटिफिक बुक्स एंड आर्टिकल्स इन दियर पीरियडिकल नेम्ड दिग्दर्शन. It built a laboratory, a museum, and an observatory. The popular scientific lectures delivered by one of its most outstanding teachers, John Mack, 1797 or 1845 inka jeevan kal raha Kolkata mein, and Srirampur perhaps can be considered as the first public demonstration of modern science in India.
तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि जो विज्ञान के संचार या साइंस कम्युनिकेशन आम आदमी तक साइंस को पहुंचाने का जो शुरुआत हुई वो वेस्ट बंगाल से हुई. द लेक्चर्स accompanied by practical demonstrations used to be attended by students and other citizens, fellow citizens of the country. जो भी यहाँ lectures होते थे उनको student और नागरिक attend करते थे. तो विज्ञान के प्रति हम ये समझ सकते हैं कि देश में जो आकर्षण आम लोगों के बीच था वो 1818 या 1817 के आसपास से आरंभ हो चुका था, जो रिकॉर्ड जानकारी हमें इतिहास में मिलती है. राजा राम मोहन रॉय एडवोकेटेड द स्प्रेड ऑफ मॉडर्न साइंस इन इंडिया. जैसा कि हम सभी जानते हैं, आप सभी पढ़ चुके हैं, राजा राम मोहन रॉय उन्होंने बहुत सारे काम किए देश को आगे ले जाने के लिए. राजा राम मोहन रॉय 1772 to 1833 ए स्कॉलर एंड सोशल रिफॉर्मर एडवोकेटेड द स्प्रेड ऑफ मॉडर्न साइंस इन इंडिया एंड ऑल्सो एडवोकेटेड फॉर नरोइंग द गैप इन एटीट्यूड टूवर्ड्स साइंस एंड टेक्नोलॉजी बिटवीन इंडिया एंड यूरोप. In 1823, Raja Ram Mohan Roy wrote to Lord Amherst, the then Governor General of British India, advising him to provide modern scientific education to Indian masses. Raja Ram Mohan Roy further wrote that the Sanskrit system of education would be best calculated to keep this country in darkness if such had been the policy of the British legislature. But as the improvement of the native population is the object of the government, it will consequently promote a more liberal and enlightened system of education, embracing mathematics, natural philosophy, chemistry and anatomy with other useful sciences. तो आप देखें जो efforts राजा राम मोहन रॉय के समय उन्होंने किए वो काबिल तारीफ थे, जिनको हम आज तक follow करते हैं. Fought for removing अनसाइंटिफिक बिलीफ, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी जो राजा राम मोहन रॉय को मिली. उन्होंने ऐसे जो अवैज्ञानिक विश्वास थे उनके खिलाफ लड़ाई लड़ी और सोसाइटी को उससे मुक्ति दिलाई. राजा राम मोहन रॉय ऑल्सो फॉट फॉर रिमूविंग अनसाइंटिफिक बिलीफ प्रिवेलिंग इन द सोसाइटी लाइक कास्ट डिविजन एंड सती सिस्टम, द प्रैक्टिस ऑफ विडोड वुमेन इमोलेटिंग हरसेल्फ ऑन हर हस्बैंड्स फ्यूनरल पायर. In this sense, Raja Ram Mohan Roy was one of the earliest exponents of scientific outlook or scientific temper, as Jawaharlal Nehru would call it later, in the Indian society. तो आप देखें राजा राम मोहन रॉय ने जो वैज्ञानिक सोच देश को दी, सती प्रथा एक जो बहुत समय से हिंदुस्तान में चली आ रही थी उसका उन्होंने खात्मा किया कि पति की मृत्यु के समय उनके दाह संस्कार के समय पत्नी को खुद आत्मदाह करना होता था, जो एक बहुत ही भद्दी प्रथा थी. इसका खात्मा, उसका श्रेय जाता है राजा राम मोहन रॉय को. और ये तभी संभव हो पाया जब उन्होंने इस अवैज्ञानिक अतार्किक सोच को वैज्ञानिक सिरे से लोगों को सोचने के लिए बाध्य किया और लोगों ने सोचा और उस जो हम कहें रूढ़िवादी सोच है उससे मुक्ति पाई. साइंस आउटरीच एफर्ट्स इन लेट 19th सेंचुरी. साइंस आउटरीच एफर्ट्स इन लेट 19th सेंचुरी वर कैरीड आउट बाई नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स. बहुत सारे लोग शामिल थे जो लेट 19th सेंचुरी में शामिल हुए. उसी में से एक थे रामेंद्र सुंदर त्रिवेदी. 1864 to 1919 प्लेड ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू डिसमिनेट, टू पॉपुलराइज, टू पब्लिसाइज साइंस, टेक्नोलॉजी, हेल्थ एंड इन्वायरमेंटल इशूज. ही बिगेन हिज पॉपुलर साइंस राइटिंग इन 1884. द थीम्स ऑफ हिज पॉपुलर साइंस आर्टिकल्स included debates concerning the age of the earth, the wave theory of radiation, atomic theory, the possibility of cosmic catastrophe, gravitation, light spectrum, the laws of thermodynamics. आप देखें हम बात कर रहे हैं 1884, 100 बरस से अधिक पुरानी ये बात है जब हिंदुस्तान में साइंस राइटिंग का आरंभ हो चुका था अंग्रेजी के साथ क्षेत्रीय भाषाओं में, जिसकी हम बात आगे करेंगे वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में, वर्नाकुलर रीजन्स में. हम बात कर रहे हैं अभी रामेंद्र सुंदर त्रिवेदी, जिन्होंने एक की रोल प्ले किया पॉपुलर साइंस को लिखने में और 1884 से ये प्रयास इनका अनवरत जारी रहा. और ऐसे मुद्दों को इन्होंने टच किया जिसको हर कोई जानना समझना चाहता है. और उन मुद्दों में जो डिबेट चली आ रही है पृथ्वी की उम्र को जानने की, जो भी वैज्ञानिक अनुसंधान हुए हैं पृथ्वी की उम्र को निकालने के, उसके ऊपर इन्होंने उस डिबेट को पॉपुलर बनाने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए लेखन किया. द वेव थ्योरी ऑफ रेडिएशन, रेडिएशन एक हमेशा से भय का मुद्दा रहा है आम लोगों के बीच.
उसको समझाने का इन्होंने प्रयास किया. उसके साथ एटॉमिक थ्योरी भी इन्होंने समझाया, द पॉसिबिलिटी ऑफ कॉस्मिक कैटास्ट्रोफ, ग्रेविटेशन, लाइट स्पेक्ट्रम एंड द लॉज ऑफ द थर्मोडायनेमिक्स. तो कुछ ऐसे मुद्दे जिनको आम लोग जानना समझना चाहते थे उस भाषा में, जिसका श्रेय जाता है रामेंद्र सुंदर त्रिवेदी को. श्री त्रिवेदी ऑल्सो रोट ऑन द स्कोप, मेथड एंड स्पिरिट ऑफ साइंस. हिज आर्टिकल्स अपीयर्ड इन लिटरेरी बंगाली मैगजीन्स एंड दे वर लेटर कंपाइल्ड इन बुक फॉर्म, नेमली प्रकृति यानी नेचर एंड जिज्ञासा यानी इंक्वायरी. जिज्ञासा का ही एक रूप है बंगाली में, जिसे हम जिज्ञासा कहते हैं, इंक्वायरी, चीज़ों को जानने का प्रयास. और ये प्रकृति और जिज्ञासा के नाम से जो एक कंपाइल किया गया, एक बहुत पॉपुलर हुआ और लोगों में, और आज तक वो परंपराएं चली आ रही हैं, खासतौर पर अगर हम वेस्ट बंगाल की बात करें. शांतनु चक्रवर्ती, वायल कमेंटिंग ऑन द सिग्निफिकेंस ऑफ रामेंद्र सुंदर त्रिवेदीज पॉपुलर साइंस राइटिंग, रोट दैट. शांतनु चक्रवर्ती क्या लिखते हैं रामेंद्र सुंदर त्रिवेदी के बारे में? रामेंद्रस पॉपुलर साइंस राइटिंग एक्टेड एज ए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन फॉर हिज यंगर कंटेम्पोरेरीज. इट वॉज एविडेंट फ्रॉम द फेमस साइंस पॉपुलराइजर जगदनाथ रेज स्टेटमेंट्स दैट ही लुक्ड अपॉन रामेंद्र सुंदर एज ए मेंटर एंड टीचर इन द स्फीयर ऑफ साइंस राइटिंग इन बंगाली. राजेंद्र लाल मित्रा, 1820-1891, द वेल नोन 19th सेंचुरी बंगाली ओरिएंटलिस्ट एंड इंटेलेक्चुअल, प्लेड ए पायनियरिंग रोल इन पॉपुलराइजेशन ऑफ साइंस इन बंगाल. तो आप देखें कि शुरुआत का जो दौर वो बंगाल में शुरू हुआ, और अंग्रेज़ों का आधिपत्य था, जिससे कि एक डिस्कशन होने के बाद, जिनसे कि आपसी आचार व्यवहार का आदान प्रदान होने के बाद, बहुत सारे एफर्ट्स जो बंगाली कम्युनिटी ने किए, उसका ये ब्यौरा संक्षेप में. प्री इंडिपेंडेंट इंडिया की हम बात कर रहे हैं, जो साइंस को पॉपुलर करने के प्रयास उस दौरान हुए. अटेम्प्ट्स ऑफ साइंस आउटरीच थ्रू ट्रांसलेशन, अनुवाद के जरिए भी बहुत से प्रयास किए गए, और ये बहुत अच्छे प्रयास थे कि अपनी आम भाषा में लोगों को विज्ञान पढ़ने और देखने सुनने को मिला. देयर वर अटेम्प्ट्स ऑफ पॉपुलराइजिंग साइंस थ्रू ट्रांसलेशन ऑफ साइंस बुक्स इन द वर्नाकुलर. मास्टर रामचंद्र, 1821-1880, टॉट देन इन दिल्ली कॉलेज, लेटर नेम्ड एज जाकिर हुसैन कॉलेज, डिड पायनियरिंग वर्क इन दिस रेस्पेक्ट. He was an Urdu journalist, mathematician and educationist. He translated mathematics and science books to Urdu, the lingua franca of northern India, including Punjab, under the aegis of the Vernacular Translation Society, which was established in 1843. आप देखें कि किस तरह से मास्टर रामचंद्रा ने, जो कि एक उर्दू के पत्रकार थे, गणितज्ञ थे, शिक्षाविद थे, उन्होंने किस तरह से वर्नाकुलर ट्रांसलेशन सोसाइटी के सौजन्य से, जो 1843 में जिसका गठन हुआ था, उसके ज़रिए उन्होंने अंग्रेजी से उर्दू में अनुवाद करके किताबें उपलब्ध कराई, और हमारा जो उर्दू समुदाय है, उर्दू भाषी समुदाय है, उसको विज्ञान को गहराई से जानने का मौका मिला. ये एक पहला प्रयास ट्रांसलेशन के ज़रिए, ये परम्परा हिंदुस्तान में आज से रही. आप देखें 1840 के दशक की बात हो रही है, तब से लेकर ये परंपराएं चली आ रही हैं, 100 साल के ऊपर हो चुके हैं, और आज आप देखें, वो चाहे नेशनल बुक ट्रस्ट हो, वो विज्ञान प्रसार हो, प्रकाशन विभाग हो, बहुत सारे विज्ञान की किताबों के अनुवाद आज हुए हैं, और हमारे जो हिंदी भाषी क्षेत्र हैं या वर्नाकुलर लैंग्वेजेस हैं, तमिल, कन्नड़, बांग्ला, उड़िया, उन सभी भाषाओं में, गुजराती भाषाओं में किताबों के अनुवाद उपलब्ध कराए जा रहे हैं. एफर्ट्स ऑफ मास्टर रामचंद्रा. मास्टर रामचंद्रा ऑल्सो रोट आर्टिकल्स ऑन इन्वेंशंस, discoveries and research in modern science and on different aspects of mathematics. Master Ramchandra was himself an established mathematician. His work on mathematics, entitled On the Problems of Maxima and Minima, was published in London, and which included an introduction by Augustus D. Morgan. ये एक बहुत उल्लेख की बात है, जाने माने गणितज्ञ Augustus D. Morgan के इंट्रोडक्शन के साथ लंदन से मैक्सिमा और मिनिमा के प्रॉब्लम्स के ऊपर रामचंद्रा, मास्टर रामचंद्रा का वर्क, काम ही प्रकाशित हुआ, और वही मास्टर रामचंद्रा जिन्होंने वर्नाकुलर लैंग्वेज में विज्ञान को आम देश की जनता तक पहुंचाया. कंट्रीब्यूशन ऑफ मुंशी जकाउल्ला.
बात करते हैं हम रामाचंद्रा के बाद. द वर्क स्टार्टेड बाय रामाचंद्रा वॉज फर्दर एक्सपेंडेड एंड टेकन टू ग्रेटर हाइट्स बाय हिज स्टूडेंट मुंशी जकाउल्ला 1832 to 1910. मुंशी जकाउल्ला लाइक हिज इलस्ट्रियस teacher undertook the task of translation of science books in Urdu and original writings on different aspects of science. ये एक बहुत ऐतिहासिक काम को आगे बढ़ाया. अनुवाद, क्योंकि विज्ञान की भाषा अंग्रेजी है और जब तक उसका अनुवाद उर्दू और स्थानीय भाषाओं में वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में उपलब्ध नहीं होता है, उस अनुवाद की परंपरा के स्थापक हम कहें हिंदुस्तान में विज्ञान के जो अनुवाद की परंपरा है उसके जो स्थापना जिन्होंने की मास्टर रामचंद्रा और उनके शिष्य मुंशी जकाउल्ला को जाता है, और वो श्रेय आज भी ये काम हिंदुस्तान में अनवरत जारी है. सपोर्ट टू साइंस आउटरीच इन वर्नाकुलर, जो काम मास्टर रामचंद्रा ने आरंभ किया था जकाउल्ला ने उसको किस तरह से आगे बढ़ाया. जकाउल्ला वॉज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्टर ऑफ टीचिंग इन द वर्नाकुलर. ही इवन आर्ग्यूड फॉर द कॉन्स्टेंट यूज ऑफ इंग्लिश इवन फ्रॉम आवर चाइल्डहुड सो दैट वी बिगिन टू एक्सप्रेस आवर थॉट्स इन इंग्लिश इंस्टीड ऑफ इन आवर मदर टंग्स. इट मे गो फॉर टू डी नेशनलाइज अस, बट ये जकाउल्ला के शब्द हैं जो मैं पढ़ रहा हूँ. इट मे गो फार टू डी नेशनलाइज अस बट इफ वी विश टू रिमेन एज ईस्टर्न पीपल वी मस्ट नॉट नेगलेक्ट द लैंग्वेज विच वी लर्न एट आवर मदर्स नी दी फॉरगेट टू फॉरगेट इट और टू डिस्पाइस इट इज टू लूज वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट फैक्टर्स इन द बिल्डिंग अप ऑफ नेशनल कैरेक्टर. तो यहाँ पर जो मुंशी जकाउल्ला की बात है अपनी भाषा में चीज़ों को समझने समझाने और पढ़ने की बात है, और उन्होंने ये भी साफ तौर पे कह दिया है कि अगर हम अपनी भाषा में चीज़ों को आगे नहीं बढ़ाएंगे तो ये एक तरह से डी नेशनलाइज एक गैर राष्ट्रवादी काम होगा. तो बेहतर है कि अपनी भाषा में अपनी मातृभाषा में चीज़ों को पढ़ा जाए और आगे बढ़ाया जाए, खास तौर पर जब बात होती है विज्ञान और टेक्नोलॉजी की, साइंस और टेक्नोलॉजी की. द टास्क ऑफ ट्रांसलेशन एंड राइटिंग पॉपुलर साइंटिफिक आर्टिकल्स वर टेकन अप इन मैनी अदर लैंग्वेजेस इन प्री इंडिपेंडेंस इंडिया, पर्टिकुलरली इन हिंदी, ऑल्सो इन तमिल, मलयालम, असमीज एंड उड़िया. हम बात करते हैं तमिल रीजन की. तमिल रीजन एंड साइंस आउटरीच, तमिल रीजन का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है इन तमिल स्पीकिंग रीजन. देन अंडर मद्रास प्रोविंस द मद्रास स्कूल बुक एंड वर्नाकुलर लिटरेचर सोसाइटी इस्टेब्लिश्ड इन 1870s बाय रिवैम्पिंग द अर्लियर मद्रास स्कूल बुक सोसाइटी इस्टेब्लिश्ड इन 1920s टुक अप द टास्क ऑफ ब्रिंगिंग आउट साइंस बुक्स इन तमिल एंड स्प्रेडिंग द मैसेज ऑफ मॉडर्न साइंस. Little later in Madras Presidency, many scientific and literacy societies had emerged in pre-independence India. That means Villapuram Literacy Society, Literary Society established in 1882 and Villapuram Educational Society established in 1885. These societies created a much needed platform for discussing literature and scientific subjects with a view to bringing about educational एंड सोशल रिफॉर्म्स. तमिल रीजन की हम बात कर रहे हैं और यहाँ पर विलापुरम लिटरेसी सोसाइटी और विलापुरम एजुकेशनल सोसाइटी का एक बड़ा योगदान, जो कि मद्रास प्रेसिडेंसी के सानिध्य में जिन्होंने काम किया, और बहुत सी और भी साइंटिफिक और लिटरेसी सोसाइटी इमर्ज हुई प्री इंडिपेंडेंस इंडिया में तमिलनाडु में, जिन्होंने तमिल भाषा में साइंस और टेक्नोलॉजी को आगे पढ़ाया, जिसमें खास चर्चा हमने की मद्रास स्कूल बुक एंड वर्नाकुलर लिटरेचर सोसाइटी इस्टेब्लिश्ड इन 1870s, और जिसका कि पहला जो नाम था मद्रास स्कूल बुक सोसाइटी, जिसे ही इस्टेब्लिश किया गया था 1820s में. तो आप देखें 100 साल से अधिक का ये विज्ञान संचार का विशाल इतिहास हिंदुस्तान में है, इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं, जिसको आज आगे बढ़ाया जा रहा है और आगे बढ़ाने की आवश्यकता भी है. असमीज रीजन एंड साइंस आउटरीच, असम की रीजन में किस तरह से साइंस आउटरीच हुआ वो भी जान लेते हैं. इन असमीज स्पीकिंग रीजन द फर्स्ट असमीज न्यूज़पेपर कम साइंस मैगजीन नेम्ड अरंडोई स्टार्टेड इन जनवरी 1846 एट द शिवसागर मिशन प्रेस.
It devoted, among other things, to religion, science, and general intelligence, which went a long way to widen the horizon of minds of Assamese-speaking people. Later on, the Cotton College, established in 1890 in Guwahati, Assam, provided a platform to science popularization activities in the state of Assam through popular lectures, demonstrations, and exhibitions. Or in sabhi sansthaon ka jo kaam kar rahe the, असम बांग्ला तमिल और आगे भी हम जो बात करेंगे उड़िया और अदर अन्य प्रांतीय भाषाओं में इनका मकसद क्या था इन सभी का मकसद था कि कैसे साइंस और टेक्नोलॉजी को अंग्रेजी से निकाल कर भारतीय भाषाओं में एस्टैब्लिश किया जाए स्थापित किया जाए आम लोगों में विज्ञान की एक जन समझ को पैदा किया जाए पब्लिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ साइंस को एस्टैब्लिश किया जाए और साइंस को हिंदी और अदर वर्नाकुलर भाषाओं में प्रसारित करके साइंटिफिक टेम्पर यानी वैज्ञानिक दृष्टिकोण वैज्ञानिक प्रवृत्ति को प्रोन्नत किया जाए उसको प्रमोट किया जाए और इससे जिससे कि एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग हो सके लोगों के निर्णय ज्ञान और विज्ञान के तर्क सम्मत हों तर्क पर आधारित निर्णय हों इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग जिस देश का होगा वो देश बेशक विकास में उन्नति करेगा तो इन्हीं सब सोच के साथ हमारे देश में 100 साल से अधिक का समय हो रहा है जब हमारे अलग अलग प्रांतीय भाषाओं में अलग अलग संस्थाओं के जरिए विज्ञान को आम लोगों तक पहुंचाने के प्रयास किए गए एक बहुत लंबा इतिहास जिसका हम आज कुछ झलक आपको दे रहे हैं ताकि आपको ये मालूम हो कि आप जिस प्रांत में रहते हैं वहाँ भी विज्ञान को आम भाषा में आगे बढ़ाने के प्रयास हो चुके हैं अब आपकी बारी है अगर आप एक लर्नर हैं स्टूडेंट हैं यूजी पीजी के आप विज्ञान या किसी भी विषय की पढ़ाई कर रहे हैं आप ध्यान दें अगर आप इतिहास की पढ़ाई कर रहे हैं तो आप विज्ञान के इतिहास को तलाशें और अगर आप माफ़ कीजिएगा अगर आप एक इतिहास के विद्यार्थी हैं तो आप इतिहास में विज्ञान को तलाशें और अगर आप एक विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो विज्ञान के इतिहास की जानकारी आपको अवश्य होनी चाहिए तो आप देखें किस तरह से दो विषय एक दूसरे से कनेक्टेड हैं विज्ञान का इतिहास या इतिहास में विज्ञान हम आज बात कर रहे हैं विज्ञान के इतिहास की किस तरह से देश में विज्ञान संचार के प्रयास हुए कौन से वैज्ञानिक कौन सी संस्थाएँ कौन से इंस्टीट्यूशंस असम बंगाल तमिलनाडु उत्तर प्रदेश उड़ीसा आदि राज्यों में सक्रिय थे आज़ादी से पहले और साइंस आउटरीच थ्रू एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस की हम बात करें हमारे बहुत से एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस जो साइंस आउटरीच में अग्रणी रहे हैं जिन्होंने बहुत अहम रोल निभाया है हम उसकी भी बात करेंगे हम सबसे पहले बात करेंगे सेंट जेवियर्स कॉलेज कोलकाता की द सेंट जेवियर्स कॉलेज कैलकटा विच वॉज इस्टेब्लिश्ड इन 1860 बाय द बेल्जियन सोसाइटी ऑफ जिसुइट्स प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन क्रिएटिंग पब्लिक इंटरेस्ट इन साइंस एंड प्रमोटिंग साइंस एजुकेशन इन स्कूल्स एंड कॉलेजेस आप देखें किस तरह से दिस हैड बीन पॉसिबल बिकॉज ऑफ फादर यूजीन लैफो 1837 टू 1908 हु ज्वाइन द सेंट जेवियर्स कॉलेज ऑन 7th December 1865 फादर लैफो गेव हिज फर्स्ट पॉपुलर साइंटिफिक डेमोन्स्ट्रेशन टू द पब्लिक ऑफ कोलकाता ऑन September 18, 1868 देखें आप किस तरह से फादर लाफो के प्रयासों से आम जनता को 1868 की यहाँ पे बात हो रही है September 18, 1868 की यहाँ पे बात हो रही है विज्ञान के जो डिमॉन्स्ट्रेशन हैं आम जनता के लिए खोले गए आम जनता ने आकर देखा कि वैज्ञानिक एक प्रयोगशाला में कैसे काम करते हैं और उन प्रयोगों का मकसद क्या होता है अपरोक्ष या परोक्ष रूप से मानवता का विकास इंसानियत की सेवा दिस वॉज ए ग्रेट सक्सेस इट वॉज वाइडली रिपोर्टेड इन द डेली न्यूज़पेपर्स अकॉर्डिंग टू सम रिपोर्ट्स फादर लैफो'स डेमोन्स्ट्रेशन क्लियरली शोड हाउ अट्रैक्टिव अ रियली गुड कोर्स ऑफ पॉपुलर साइंटिफिक लेक्चर्स abundantly illustrated with equipments would be to the inhabitants of Calcutta. और इस तरह से फादर लाफो ने एक परंपरा कोलकाता में वैज्ञानिक प्रयोगों की डिमॉन्स्ट्रेशन की डाली जो आज भी कायम है और यही परंपराओं के चलते आज हमारी प्रयोगशालाओं में IITs में एक दिन मनाया जाता है जिसे कहते हैं ओपन डे और इस ओपन डे को कोई भी नागरिक हिंदुस्तान का नागरिक इन प्रयोगशालाओं में जाकर वैज्ञानिकों से बात कर सकता है विज्ञान के प्रयोगों को समझ सकता है और इन प्रयोगों का डेमोन्स्ट्रेशन आम जनता के लिए होता है यानी विज्ञान की जन समझ आम जनता के लिए विज्ञान के दरवाजे आम जनता के लिए हिंदुस्तान में 100 बरस से अधिक समय हो रहा है कि खुले हुए हैं
इसको आज और आगे बढ़ाने की आवश्यकता है, और इसलिए भी आवश्यकता है कि आज देश में न्यूक्लियर प्रोग्राम्स हो रहे हैं, डिफेंस के बहुत से नए प्रोग्राम्स हो रहे हैं, अंतरिक्ष में हम कामयाबी हासिल कर रहे हैं, लेकिन आज आवश्यकता है कि हम इन प्रोग्राम्स में आम जनता की भागीदारी तय करें, आम जनता को जोड़ें, ताकि हमारे बच्चे इस विज्ञान के क्षेत्र में आगे आएं, वो जान सकें कि इसरो क्या काम कर रहा है, वो जान सकें कि न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में क्या काम कर रहा है, वो जान सकें कि हम बायोटेक्नोलॉजी में क्या काम कर रहे हैं, हम एटॉमिक एनर्जी में क्या काम कर रहे हैं, और अगर हम ये जानेंगे तब हम अफवाहों से बचेंगे और हम साइंटिफिक फैक्ट्स को जानेंगे, फैक्चुअल नॉलेज को जानेंगे, जिसके कि प्रयास साइंस भी करता है और साइंटिस्ट भी करता है। और यही कुछ समझने समझाने के जो प्रयास हिंदुस्तान में आज़ादी के पहले हुए थे, उसकी हम आज बात कर रहे हैं। इंडियन एसोसिएशन फॉर द कल्टीवेशन ऑफ साइंस, ये एक बहुत अहम महत्वपूर्ण संस्थान जिसकी स्थापना कोलकाता में हुई थी, द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द इंडियन एसोसिएशन फॉर द कल्टीवेशन ऑफ साइंस IACS एट कोलकाता देन कैलकाटा इन 1876 can be regarded as a hallmark in the history of scientific research and science popularization in the country, IACS 1976. Dr. Sarkar, in his article entitled On the Desirability of a National Institution for the Cultivation of Science by the Natives of India, published in the Calcutta Journal of Medicine in 1869, first proposed the establishment of such an institution. और डॉक्टर सरकार के उन प्रयासों को रंग देते हुए इंडियन एसोसिएशन ऑफ द कल्टीवेशन ऑफ साइंस की स्थापना की गई, और ही डॉक्टर सरकार इन फैक्ट डिजायर्ड डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस ऑल टुगेदर विच शैल बी फॉर द इंस्ट्रक्शंस ऑफ द मासेस वेयर लेक्चर्स ऑफ साइंटिफिक सब्जेक्ट विल बी सिस्टमेटिकली डिलीवर्ड नॉट ओनली थ्रू इलस्ट्रेटिव एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म्ड बाय द लेक्चरर्स बट ऑल्सो बाय इन्वाइटिंग द ऑडियंस taught to perform themselves. जी हाँ, एक बहुत अभिनव प्रयास जिसमें ऑडियंस को बुलाया जाता था कि वो प्रयोगशाला में आएं और खुद विज्ञान के उन प्रयोगों को करके देखें। ये एक बहुत ज़बरदस्त एक हम कहें सफलता मिली हिंदुस्तान को 1876 में, जब ये establishment हुआ इंडियन एसोसिएशन फॉर कल्टीवेशन ऑफ साइंस, जहाँ पर विज्ञान को कल्टीवेट करते हुए देखा गया, उस विज्ञान के कल्टीवेशन के प्रयास आरंभ हुए, और यह संस्था आज भी काम कर रहा है और डॉक्टर सरकार का वो सपना आज भी रंग ला रहा है। दिस वॉज क्लेम्ड नॉट आउट ऑफ वैनिटी बट सिंपली दैट द वैल्यू ऑफ सेल्फ रिलायंस मे बी लर्न्ड इन मैटर्स ऑफ साइंस विदाउट एनी सीरियस रिस्क। तो ये कुछ प्रयास थे इंडियन एसोसिएशन ऑफ कल्टीवेशन ऑफ साइंस के, और इसमें फादर लाफों का क्या योगदान है वो भी जान लेते हैं। इंडियन एसोसिएशन फॉर द कल्टीवेशन ऑफ साइंस IACS वॉज द फर्स्ट साइंटिफिक रिसर्च इंस्टीट्यूशन स्टार्टेड बाय इंडियंस। द इनिशियल, आप देखिएगा, ये बात हम कर रहे हैं उस जमाने की जब अंग्रेज़ों का शासन था हिंदुस्तान में, लेकिन भारतीयों ने ये पहला इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश किया खुद से, इंडियन एसोसिएशन फॉर द कल्टीवेशन ऑफ साइंस। The initial activity of the institute was to organize popular lectures on different topics of natural sciences. Father Lafo, 1837 to 1908, started the first course of lectures in 1887 and continued till 1893. Father Lafo, who taught physics at the हम बात कर रहे हैं फादर लाफो ने क्या योगदान दिया इंडियन एसोसिएशन फॉर कल्टीवेशन ऑफ साइंस में, और फादर यूजीन लाफो स्टार्टेड द फर्स्ट कोर्स ऑफ लेक्चर्स इन 1887 एंड कंटिन्यूड टिल 1893। आप देखें किस तरह की जुनूनी तरबियत रखने वाले, एक पैशनेट, एक पैशन के संग काम करने वाले फादर यूजीन लाफो ने किस तरह से पब्लिक लेक्चर्स दिए, लोगों को विज्ञान के विषय में बताया, आम भाषा में बताया। Father Lafo was taught physics at the St. Xavier's College for 43 years, was a great popularizer of science. Among his students was Jagdish Chandra Bose, the first scientist in modern India. Father Lafo was also the co-founder of Indian Association for Cultivation of Science, the very first institutions of academia, science academia, started, initiated and developed by
the Indian scientists and Indians. ये एक बड़ी कामयाबी हिंदुस्तान में विज्ञान के कल्टीवेशन की. और आप देखें वंडरफुल पॉपुलर लेक्चर्स ऑफ फादर लाफों, किस तरह से ये वंडरफुल कहे जाते थे. कमेंटिंग ऑन द फादर लाफों पॉपुलर साइंस लेक्चर्स, रुचिराम सहनी, ए पायनियर ऑफ साइंस पॉपुलराइजेशन इन प्री इंडिपेंडेंस इंडिया फ्रॉम पंजाब, रोट दैट फादर लाफो विल नेवर फॉरगेट. सॉरी, ये ही जो आया है वो रुचिराम सहनी के लिए आया है. ही विल नेवर फॉरगेट द वंडरफुल पॉपुलर लेक्चर्स ऑफ फादर लाफो ऑफ द सेंट जेवियर्स कॉलेज. रुचिराम सहनी लिखते हैं, ही विल नेवर फॉरगेट द वंडरफुल पॉपुलर साइंस लेक्चर्स ऑफ फादर लाफो ऑफ द सेंट जेवियर्स कॉलेज. देयर वर अदर लेक्चर्स ऑल्सो who appeared on the platform now and again, but in making a difficult point crystal clear and especially in creating popular interest in science, no one could match the Jesuit professor. Is tarah se ye tareef Father Lafon ki jo Ruchiram Sahni sahab ne ki, among others who delivered popular science lectures at the association were Mahendra Lal Sarkar, Ashutosh Mukherjee, Jagdish Chandra Bose, प्रथमानाथ बोस एंड नील रतन सरकार. ये कुछ वैज्ञानिक जिन्होंने इंडियन कल्टीवेशन ऑफ साइंस में अपना प्रयास, अपने लेक्चर्स दिए आम आदमी तक विज्ञान को पहुंचाने के लिए. वंडरफुल पॉपुलर लेक्चर्स ऑफ फादर इलाफो की हम बात कर रहे थे. उसके बाद हम बात करेंगे साइंस कम्युनिकेशन एंड डॉन सोसाइटी. एक डॉन सोसाइटी भी बनाया गया बंगाल में जिसने साइंस कम्युनिकेशन का काम किया. द डॉन सोसाइटी ऑफ बंगाल वाज एस्टैब्लिश्ड इन 1902. इट्स फाउंडर वाज सतीश चंद्र मुखर्जी, एन एमिनेंट एजुकेशनिस्ट. द डॉन मैगजीन स्टार्टेड इन 1897, बिकेम द माउथपीस ऑफ द सोसाइटी, वॉज इवन ओल्डर than the society. The magazine served as an important vehicle in transmitting scientific ideas by publishing science articles. By 1912 ki baat, the Dawn magazine published 40 articles illustrating the progress of science and its applications, including material triumph of science, wireless telegraphy, right pursuit of physical science considered from the point of view of individual as well as national regeneration, is matter alive, some of the researches of Jagdish Chandra Bose, new alchemy, chemical research in Bengal, Indian metallurgical knowledge, etc. Eminent scientists and educationists like Jagdish Chandra Bose, Acharya P.C. Ray, Ramendra Sundar Trivedi and Neel Ratan Sarkar was associated with the Dawn Society. Is tarah se इस डॉन सोसाइटी के साथ में हम बात करेंगे पंजाब साइंस इंस्टीट्यूट. जी हाँ, अब हम आपको लिए चलते हैं. हमने कुछ आपको बातें तमिलनाडु और कुछ बंगाल की बताई, अब हम आपको ले चलते हैं पंजाब, जहाँ पर बहुत अभिनव प्रयास आरंभ हुए विज्ञान को लोकप्रिय करने के. द पंजाब साइंस इंस्टीट्यूट इस्टेब्लिश्ड इन 1885 इन लाहौर. पंजाब ऑफ द इंडिविजुअल अनडिवाइडेड इंडिया वॉज डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड बाय द मॉडल ऑफ इंडियन एसोसिएशन फॉर कल्टीवेशन ऑफ साइंस कैलकटा. पंजाब साइंस इंस्टीट्यूट, जिसमें कि वैज्ञानिकों का बहुत सारा नाम जुड़ा हुआ है, इसका भी स्थापना बहुत सारे कामों के लिए की गई, जिसमें कि एक काम आम भाषा में एक वैज्ञानिक की विज्ञान की जनसमझ को पैदा करना था आम नागरिकों के लिए. तो द आइडिया ऑफ एस्टैब्लिशिंग सच एन ऑर्गेनाइजेशन फॉर द साइंस पॉपुलराइजेशन एट लाहौर वॉज फर्स्ट कंसीव्ड बाय प्रोफेसर जी सी ओमान of the Government College of Lahore. It was Ruchiram Sahani who was instrumental in establishing the organization. Ruchiram Sahani ka aap naam note kar lein, jinhone Punjab mein jis tarah se vigyan ki jan samajh ko paida kiya, ek bahut bada bahut ahem kaam kiya sir Ruchiram Sahani ne, jiski charcha hum aage karenge. The fact that Sahani was inspired by the example of the Indian Association of Cultivation of Science, Calcutta, was noted by Sahani himself in his memoirs. और रुचिराम सहनी ने जो काम किए हैं उसकी एक झलक आप देख लें. साइंस आउटरीच के लिए उन्होंने जो चीज़ें लिखी हैं, बहुत उम्दा लेखन किया, जिसमें से कुछ की मानगी यहाँ पर दी हुई है. सहनी ऑर्गेनाइज पॉपुलर लेक्चर्स अंडर द एजेस ऑफ द पंजाब साइंस इंस्टीट्यूट फॉर ले पर्सन्स ऑन द सब्जेक्ट लाइक हाउ डज द टेलीग्राफ वायर स्पीक, द कॉमन फ्लेम, pure and impure water, the toys and their lessons, soap making, electroplating, electricity in the service of man,
glassmaking, the Punjab and its rivers, lectures on the latest scientific discoveries, namely X-rays, Edison's phonograph and wireless telegraphy were also delivered. इस तरह के जब लेक्चर्स रुचि राम सानी दिया करते थे तो उसमें न केवल बच्चे टीचर्स बल्कि आम जनता भी आते थे और वो पैसा देकर आते थे. जी हाँ, हाउ लेक्चर्स वर ऑर्गेनाइज्ड इन पंजाब बाय सर रुचि राम सहानी. सहानी हिमसेल्फ डिलीवर्ड मोस्ट ऑफ द पॉपुलर लेक्चर्स अरेंज्ड बाय द पंजाब साइंस इंस्टीट्यूशन, बट ही ऑल्सो पर्सुएडेड मैनी टीचर्स इन द कॉलेजेस टू कम फॉरवर्ड टू शेयर द एक्टिविटीज ऑफ द इंस्टीट्यूट. अकॉर्डिंग टू सम एस्टिमेट, Sahani himself delivered more than 500 popular science lectures in Punjab. Lectures were organized in smaller towns and villages on the occasion of festivals and fairs. These lectures were often accompanied with experimental demonstrations. Sahani in 1880s was able to demonstrate that the local language, Punjabi, could be successfully used as a vehicle of scientific ideas. ये एक बहुत बड़ा turning point था कि जो लोकल लैंग्वेज है, जो वर्नाकुलर लैंग्वेज की हम बार बार बात कर रहे हैं, 1980 में ये आइडिया को फ्लोट किया गया कि पंजाबी भाषा में भी विज्ञान की बात समझ में आ सकती है. और सहानी एडमिटेड दैट देयर वाज नो डर्थ ऑफ वॉलंटियर्स फ्रॉम द ऑडियंस टू प्रोवाइड सुटेबल पंजाबी वर्क फॉर अ साइंटिफिक टर्म इन इंग्लिश. तो ये बहुत सारे काम जो सर रुचि राम सहानी ने किए, आप देखें डायरेक्ट इम्पैक्ट ऑफ पॉपुलर लेक्चर्स कैसे हुआ करता था. In this way, an unwritten dictionary of technical terms in Punjabi was created. Unfortunately, even after 120 years of such successful demonstrations, science communication in local languages, including Punjabi, is far from satisfactory. All the expenses of these lectures were covered by the fees charged for them. Yani, log fees dekar, shulk dekar aate the lectures sunne ke liye. There was so much enthusiasm for such popular science lectures that Sahani received invitations for giving lectures from far-flung areas. There was a direct impact on those popular lectures on science teaching in schools. Aur ek vigyan ka mahol bana Sir Ruchi Ram Sahani ke prayason se, jinhone Punjabi mein vigyan ko establish karne mein puri prayas kiye. Odisha Science Association ki hum baat kar rahe hain, Punjab se hum nikal kar ab उड़ीसा की तरफ चलते हैं. द उड़ीसा साइंस एसोसिएशन वॉज एस्टैब्लिश एट कटक इन नवंबर 1921 थ्रू द इनिशिएटिव्स अंडरटेकन बाय प्रोफेसर्स ऑफ रॉबिनशॉ कॉलेज एंड कटक मेडिकल कॉलेज. द सोसाइटी डिड नॉट सर्वाइव लॉन्ग, बट इट हैड इनिशिएटेड साइंस कम्युनिकेशन एंड पॉपुलराइजेशन एक्टिविटीज इन द स्टेट. तो ये उड़ीसा साइंस एसोसिएशन, हालांकि ये टिक नहीं सका, ये ख़त्म हो गया, लेकिन एक शुरुआत कर गया उड़ीसा में, जिसको लोगों ने और आगे बढ़ाया. उड़ीसा विज्ञान प्रचार समिति ने इन प्रयासों को आगे बढ़ाया. ऑन अगस्त 7, 1949 उड़ीसा फर्स्ट सोसाइटी फॉर पॉपुलराइजिंग साइंस कॉल्ड एज उड़ीसा विज्ञान प्रचार समिति वॉज इस्टेब्लिश्ड एट कटक फॉर दी उड़िया स्पीकिंग पीपल. This society was formed with combined efforts of late Gopal Chandra Patnaik and Gokulananda Mahapatra. In the first meeting of the samiti, the other members present were eminent economist Sadasiva Mishra, noted psychologist Radhanath Rath, plant scientist Shyamananda Patnaik, and professor of medicine like Mahendra Chandra Mishra and Rai Krishna Mohanty. So, jab सब वैज्ञानिक एक जगह आते थे और उड़ीसा भाषा में कोशिश किया करते थे, जो मकसद भी था उड़ीसा विज्ञान प्रचार समिति का कि उड़िया भाषा में विज्ञान को आगे बढ़ाया जाए. और इन सभी के प्रयासों से 1949 ऑनवर्ड्स और उससे पहले जो हमने बात किया उड़ीसा में जो प्रयास हुए, इन सभी प्रयासों से उड़ीसा में विज्ञान की जनसमझ को एस्टैब्लिश करने का, आगे बढ़ाने का प्रयास हुआ. उड़ीसा विज्ञान प्रचार समिति के क्या ऑब्जेक्टिव थे, क्या उद्देश्य थे, ये भी जान लेते हैं. स्प्रेड द मैसेज ऑफ साइंस थ्रू डिस्कशन फोरम्स एंड पॉपुलर लेक्चर्स इन वर्नाकुलर लैंग्वेजेस. डिस्कशन फोरम के जरिए, विचार विमर्श के जरिए और पॉपुलर यानी लोकप्रिय वक्तव्यों के जरिए उड़िया भाषा में विज्ञान के संदेश का प्रसार प्रचार इस उड़ीसा विज्ञान प्रचार समिति का मुख्य उद्देश्य था. पब्लिकेशन ऑफ बुक्स बेस्ड ऑन साइंस इन वर्नाकुलर लैंग्वेजेस एंड फाइनली पब्लिकेशन ऑफ ए पॉपुलर साइंस मैगजीन. बिसाइड्स द चीफ ऑब्जेक्टिव ऑफ द सोसाइटी वाज टू प्रोवाइड ए कॉम्प्रिहेंसिव लैंग्वेज टर्मिनोलॉजी एंड स्टाइल सुटेबल टू स्टूडेंट एंड कॉमन पीपल टू स्टडी साइंस. देयर सोल एम वॉज टू मेक साइंस सिंप्लीफाइड फॉर द पीपल एंड स्टूडेंट्स इन पर्टिकुलर एज इट वॉज सो इंट्रिकेट. मुख्य मकसद आप देखें जो
टर्मिनोलॉजी की बात है. उस टर्मिनोलॉजी पर उड़ीसा, बंगाल, तमिल, मलयालम, हिंदी, पंजाबी सभी भाषाओं में बहुत उम्दा काम हुए हैं, लेकिन आज ज़रूरत इस बात की है कि जो तकनीकी शब्दावली, जो टर्मिनोलॉजी बनी है प्रांतीय भाषाओं में, क्षेत्रीय भाषाओं में, उनको सुदृढ़ करने की आवश्यकता है, कहीं वो खो ना जाए. और जहाँ पर उनके इस्तेमाल उन भाषाओं में हों, उन क्षेत्रीय भाषाओं के जो समाचार पत्र हैं, पत्रिकाएं हैं, विज्ञान के जो शोध पत्र उन भाषाओं में निकलते हैं, उनमें उन टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए. जो बरसों की अथक मेहनत का परिणाम है, जो वैज्ञानिकों ने उन प्रांतीय भाषाओं में उस विज्ञान को गढ़ा है, उनके टर्म शब्दावली बनाई है, उनका इस्तेमाल आज हमारे प्रांतों की अहमियत है. और अगर आप इन प्रांतों से जुड़े हैं जिनके नाम यहाँ लिए जा रहे हैं, तो आप ज़रूर ये तलाशें कि वो शब्दावलियाँ कहाँ उपलब्ध हैं, कौन से संस्थाओं में हैं, लाइब्रेरीज़ में हैं, वहाँ जाकर आप उनका अध्ययन करें और अपने लेखन में, अपने लेक्चर्स में आप उनको लेकर आएँ, ताकि वो भाषा आगे बढ़ सके, वो तकनीकी शब्दावली आगे बढ़ सके. इंडियन साइंटिस्ट इन साइंस आउटरीच. भारतीय वैज्ञानिकों का बहुत बड़ा योगदान रहा है विज्ञान की जनसमझ को बढ़ाने के लिए. जगदीश चंद्र बोस 1858 टू 1937, besides being one of the pioneers of modern science in India, contributed to the field of science popularization. Jagdish Chandra Bose ka bahut bada yogdan. He wrote a popular science book in Bengali too. This book, edited Abhyakta, was a compilation of his popular articles and it dealt with life processes of plants. Ji haan, Jagdish Chandra Bose jo vishwavikhyat hain yeh batane ke liye ki पेड़ों में भी एक जीवन का प्रक्रिया होती है, पेड़ों को भी दर्द होता है, पेड़ों को भी तकलीफ़ होती है, और पेड़ों में भी एक जीवन होता है, उसकी भी एक लाइफ प्रोसेस होता है. ही ऑल्सो रोट वन ऑफ द अर्लीएस्ट साइंस फिक्शन स्टोरीज इन बंगाली. द इंस्टीट्यूट स्टार्टेड बाय हिम, नाउ नोन एज द बोस इंस्टीट्यूट, जो कि एक विश्वविख्यात संस्थान है, बोस इंस्टीट्यूट के नाम से फेमस है. स्टार्टेड द प्रैक्टिस ऑफ पॉपुलर साइंस लेक्चर्स सिंस इट्स इंसेप्शन. और आज हिंदुस्तान में आवश्यकता है कि जो युवा वैज्ञानिक है वो भी अपनी वर्णमाला लैंग्वेज में, क्षेत्रीय प्रांतीय भाषाओं में विज्ञान की समझ को आगे बढ़ाए. प्रफुल्ल चंद्र रे 1861 टू 1944, द फाउंडर ऑफ द स्कूल ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री इन इंडिया, ऑल्सो रोट पॉपुलर साइंस आर्टिकल्स. सी वी रामन, हम सभी जानते हैं, नोबेल लॉरियट 1888 to 1970, the only Indian Nobel laureate in science, made significant contributions in the field of science popularization. He could hold his audience spellbound during his popular science lectures, or performances as he called them. His popular science lectures were always accompanied by lively demonstrations. जो भी रामन साहब के व्याख्यान सुनता था वो निशब्द हो जाता था, और ये साइंस के डेमोंस्ट्रेशंस भी रामन साहब खुद करते थे अपने ऑडियंस के लिए. थ्रू आउट हिज लाइफ रामन डिलीवर्ड लेक्चर्स टू डाइवर्स ऑडियंसेस. ही वॉज एट हिज बेस्ट व्हेन डिलीवर्ड पॉपुलर साइंस लेक्चर्स. रामन ऑल्सो गेव रेडियो टॉक्स, और आज आकाशवाणी के पास रामन के दुर्लभ रेडियो टॉक्स का खजाना भी मौजूद है. द टेक्स्ट ऑफ हिज 19 लेक्चर्स वर ब्रॉट आउट इन ए बुक फॉर्म. द बुक वॉज इंटाइटल्ड The New Physics Talks on Aspects of Science, and it was published by the Philosophical Library of New York, K.S. Krishnan, 1998-1961. Co-discoverer of the Raman effect, wrote popular science articles in Tamil. K.S. Krishnan ne bhi Tamil mein, jo ki Raman effect ke co-discoverer the, unhone Tamil bhasha mein vigyan ke prachar prasar ke liye ahem kaam kiya. The Indian Science Congress, भारतीय विज्ञान कांग्रेस की हम बात करें. The Indian Science Congress was established in 1914 to advance the cause of science in India. It was founded by P.S. McMohan of the Canning College, Lucknow, and J.L. Simon Sen of the Madras Presidency College, Visvesraya. 2003 ने इसको कोट किया है. They were supported by the well-known scientists of India. The Asiatic Society played an important role in sustaining the Indian scientists. The general presidents of the Indian Science Congress emphasized the need of creating scientific awareness in the society.
विज्ञान परिषद प्रयाग की हम बात करें, विज्ञान परिषद प्रयाग जो इलाहाबाद में स्थित है उत्तर प्रदेश में, ए नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश्ड इन 1913 एट इलाहाबाद, हाल ही में 100 साल पूरे किए हैं संस्था ने। इलाहाबाद हैज प्लेड ए पायनियरिंग रोल इन पॉपुलराइजेशन ऑफ साइंस इन हिंदी। विज्ञान परिषद प्रयाग एक ऐसी संस्था जो अग्रणी है, एक पत्रिका जो निकालती है 1915 से निकल रही है, उस पत्रिका का नाम है विज्ञान, और वो पत्रिका 1915 से आज तक निकलते हुए अपने 100 साल पूरे कर चुकी है सन 2015 में। और ये विज्ञान जो मंथली मैगजीन है, ये इनवाइट करती है नए लेखकों को। अगर आप नए लेखक हैं और हिंदी में लिखना जानते हैं तो आप ज़रूर विज्ञान परिषद प्रयाग इलाहाबाद से संपर्क करें। विज्ञान जो मंथली मैगजीन है उसमें आपकी रचनाएँ छपेंगी और आपको आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा। दी परिषद स्टार्टेड ए पॉपुलर साइंस मैगजीन नेम्ड विज्ञान साइंस इन हिंदी इन 1915 एंड इट इज़ बीइंग कंटिन्यूसली पब्लिश्ड सिंस देन। एक बहुत बड़ी बात, और ये अभी तक हिंदुस्तान में अकेली ऐसी पत्रिका है जो 100 वर्ष पूरे कर चुकी है, यानी हिंदुस्तान की प्राचीनतम साइंस मैगजीन होने का दर्जा इसको प्राप्त है। It has published a large number of popular science books. It has organized public lectures and seminars on scientific subjects. Many of the well-known science communicators in Hindi were initiated in the field by the Parishad. और हर साल विज्ञान परिषद प्रयाग इलाहाबाद लेखकों को न केवल मौका देती है मंथली मैगजीन में छपने का, प्रकाशित होने का, बल्कि प्रोत्साहित करती है पुरस्कारों से, कार्यशालाओं से, सम्मेलनों से, और एक बहुत जीवंत संस्था उत्तर भारत की विज्ञान परिषद प्रयाग। नेशनल साइंस एकेडमीज, 3 नेशनल साइंस एकेडमीज एस्टैब्लिश्ड बिफोर इंडियाज इंडिपेंडेंस प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन पॉपुलराइजिंग साइंस। नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस इंडिया एट इलाहाबाद 1930, द इंडियन एकेडमी ऑफ साइंसेज एट बेंगलुरु 1934 एंड द इंडियन एकेडमी ऑफ साइंसेज 1935, फर्स्ट एस्टैब्लिश्ड एट कोलकाता एंड लेटर शिफ्टेड टू न्यू दिल्ली। और ये 3 संस्थाएं आज देश में बहुत अहम काम कर रही हैं विज्ञान और वैज्ञानिकों को आगे बढ़ाने का। अगर आप विज्ञान के छात्र हैं, युवा हैं या वैज्ञानिक हैं, तो आप इन संस्थाओं से जुड़ सकते हैं। बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जिसमें यूथ, यंग साइंटिस्ट को मौका मिलता है इनसे जुड़ने का। नासी नेशनल अकेडमी ऑफ साइंस इंडिया इलाहाबाद में है, द इंडियन अकेडमी ऑफ साइंसेस जो बेंगलुरु में है, और इंडियन एकेडमी ऑफ साइंसेस जो कोलकाता में और बाद में दिल्ली शिफ्ट हो गया, जो इंसा के नाम से जाना जाता है, अब इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी के नाम से जाना जाता है। ऑन द ओकेजन ऑफ लेइंग ऑफ द फाउंडेशन स्टोन ऑफ द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ऑफ इंडिया, लेटर इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी इन न्यू दिल्ली, जिसकी हम बात कर रहे हैं, इंसा जो नई दिल्ली में है, उसके फाउंडेशन स्टोन को लगाने के समय अप्रैल 19, 1948 में जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था, आइए ये जान लेते हैं। द साइंटिफिक मेथड इज द ओनली राइट मेथड ऑफ अप्रोच टू लाइफ्स प्रॉब्लम्स एंड इन इंडिया टुडे इट इज़ इवन मोर इम्पॉर्टेंट दैन एल्सवियर एज इंडिया इज बैकवर्ड इन साइंस। इंडियंस शुड परस्यू साइंस इन द राइट वे एंड ट्राई देयर अटमोस्ट टू फॉस्टर इट। देयर इज नो अदर वे एक्सेप्ट द वे ऑफ साइंस डज ब्रिंग डेवलपमेंट टू ह्यूमन लाइफ एंड इंस्टीट्यूशंस। This is the scientific approach to life's problems. The fundamental thing is scientific approach. Man cannot change legally, but by creating an atmosphere where his actions are governed by a scientific approach, science remains the only right method of approach. Pandit Nehru ka ye statement ye darshata hai ki kis tarah se wo vigyan ki himayati the, vigyan ko aam janta se आम भाषा में जोड़ने की हमेशा से वो वकालत करते थे, और ये मानते थे कि वैज्ञानिक अप्रोच, साइंटिफिक अप्रोच जीवन की समस्याओं से निजात दिला सकती है। पंडित नेहरू ने और आगे क्या कहा ये भी जान लेते हैं। ही वॉज ग्लैड दैट द स्कोप ऑफ द इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज इज कॉम्प्रिहेंसिव। ही वॉज होपफुल एट द सेम टाइम दैट इट विल नॉट प्रिज्यूम टू मच एंड बिकम टू एक्सक्लूसिव एंड दिस Jain people who do not belong to it. From Nehru's remarks, it becomes obvious that he wanted the academy to work for creating an atmosphere where due importance is given to scientific approach.
पंडित नेहरू ने हमेशा से डिस्कवरी ऑफ इंडिया में अपनी पुस्तक में इस बात की जिक्र किया है कि हमें देश में साइंटिफिक टेंपर बढ़ाना है। इनफैक्ट 1945 में प्रकाशित पंडित नेहरू की पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया हम सभी को पढ़नी चाहिए, आपको अवश्य पढ़नी चाहिए। इसको हिंदुस्तान की कहानी के नाम से हिंदी में भी प्रकाशित किया गया है, जिसमें पंडित नेहरू ने हिंदुस्तान में पहली बार साइंटिफिक टेंपर की शब्दावली दी। साइंटिफिक टेंपर डिस्कवरी ऑफ इंडिया से हिंदुस्तान को मिला। उसके बाद हिंदुस्तान के संविधान में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में आर्टिकल 51A(h) में इसको लिया गया और हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटीज़ हैं, हमारी जो संवैधानिक दायित्व हैं, आर्टिकल 51A में वो वर्णित हैं। और उसमें आर्टिकल 51 में जो एच पॉइंट है, आर्टिकल 51A विद इन ब्रैकेट एच, उसमें साफ साफ लिखा गया है कि हर हिंदुस्तानी का ये कर्तव्य है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, ये संवैधानिक जिम्मेदारी है कि कर्तव्य है कि हम साइंटिफिक टेंपर को अपनाएं, सवाल जवाब पूछें, चीज़ों को जानने की कोशिश करें। साइंटिफिक टेंपर के प्रोत्साहन की बात हमारी संवैधानिक जिम्मेदारी है, हमारा संवैधानिक कर्तव्य है। द जनरल प्रेसिडेंट्स ऑफ द इंडियन साइंस कांग्रेस एम्फसाइज द नीड ऑफ क्रिएटिंग साइंटिफिक अवेयरनेस इन द सोसाइटी। ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात जो आरंभ में कही गई, हमारे जो साइंस कांग्रेस है उनके जनरल प्रेसिडेंट ने, जिसको यहाँ पे मैं खास तौर पर उल्लेख करेंगे जब हम बात कर रहे हैं साइंस कम्युनिकेशन इन प्री इंडिपेंडेंट इंडिया की। Excerpts from the speeches of two early general presidents of the Indian Science Congress reflects its initial concerns. W. B. Bannerman was the general president of the second Indian Science Congress held at Madras in 1915. In his presidential address entitled "The Importance of Knowledge of Biology to Medical, Sanitary and Scientific Men Working in the Tropics," he stressed the need of the removing ignorance of the common people vis-a-vis recent developments in biological and medical sciences. He asked, if these things are so, if the cause of all these scourges and the proper measures necessary to take to prevent them are known, how is that so many thousands still die of these diseases and that certain parts of the country still remain barely habitable on account of their presence? He answered it himself by saying that the cause is a very simple one, that is ignorance, gross ignorance, अनभिज्ञता, अज्ञानता, चीज़ों को हम नहीं जानते, हम कैसे अपने जीवन को बचाएं, हम इसके लिए अज्ञानी हैं। और ये अज्ञानता हिंदुस्तान में हज़ारों की मौतें लाती है। ये बात कही गई थी जो जनरल प्रेसिडेंट थे इंडियन साइंस कांग्रेस के, 1915 में ये बात कही गई थी और ये बात आज भी विचारणीय है। पीसी रे in his presidential address in the 77th Indian Science Congress held at Nagpur 1920 said that while the study of science is essential for material advancement, it has a special need and significance for the culture of Indian youth. A long period of intellectual stagnation had produced in us a habit of dependence on the authority of the Shastras. Reason, what bound to the wheel of faith and all reasoning proceeded on assumptions and premises that were open to public questioning or criticism. तो 1915 और 1920 की ये बातें आज भी सैद्धांतिक रूप से सही हैं और लागू होती हैं। आज कोशिश यही करनी है कि हम किस तरह से साइंस को अपनी सोसाइटी से जोड़ें, कल्चर से जोड़ें और आम भाषा में जन समझ को आगे बढ़ाएं। और इन्हीं सब प्रयासों के बीच जो आगे कहा गया, इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस वॉज हैंडीकैप्ड अंडर दीज कंडीशंस एंड इट इज़ नो वंडर दैट इंडिया कैन नॉट पॉइंट टू एनी नोटेबल अचीवमेंट इन दिस लाइन ड्यूरिंग द 1000 ईयर्स दैट प्रिसीडेड द एडवेंट ऑफ ब्रिटिश रूल। रीजन दैट दस टू बी सेट फ्री फ्रॉम द शैकल्स and the function of science is achieving this end is indisputable. Science takes nothing in trust but applies to them all the methods of investigation and criticism. One may look forward to the growth of this scientific spirit in this country to liberalize the sphere of intellects. तो इस तरह से हम देखें कि हिंदुस्तान में बहुत सारे प्रयास हुए और बहुत सारे और भी साइंटिफिक सोसाइटीज़ हैं जिनके प्रयास हो रहे हैं साइंस को आगे बढ़ाने में।
उनमें से कुछ सोसाइटीज़ के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, आप नोट कर सकते हैं, और अगर आप इन के आसपास रहते हैं तो आप यहाँ जा सकते हैं, इनसे मिल सकते हैं, सोसाइटी में देख सकते हैं कि कैसे काम हो रहा है। ये सारी सोसाइटीज़ जो प्री इंडिपेंडेंट इंडिया या आज़ादी के समय या उसके कुछ बाद बनी, इंडियन मैथमेटिकल सोसाइटी 1907, इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स 1920, इंडियन बॉटनिकल सोसाइटी 1921, इंडियन केमिकल सोसाइटी 1924, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन 1928, इंडियन फिजिकल सोसाइटी 1935, एंटोमोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया 1938 एंड इंडियन एंथ्रोपोलॉजिकल सोसाइटी 1941। देयर आर मैनी अदर्स, ऑल दी साइंटिफिक सोसाइटीज कंट्रीब्यूटेड टूवर्ड्स पॉपुलेशन ऑफ साइंस। तो ये कुछ प्रयास ये बताने के कि किस तरह से हिंदुस्तान में प्री इंडिपेंडेंस इंडिया में साइंस को आगे बढ़ाने के लिए वैज्ञानिकों, संस्थाओं और हमारे जो साइंस के एसोसिएशंस बने उन्होंने किए। On that note, I would like to thank sir for this very enriching lecture, and I would like to thank you dear friends for watching our show, and I hope that you have come to like this history of sciences as much as we have enjoyed delivering the show to you. On that note, thank you friends for watching. Stay tuned and keep watching. Thank you. Namaskar.